हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज हम बताएंगे कि छोटे बच्चों के को सर्दी से होने वाली खांसी को कैसे दूर किया जाए। बड़े लोगों के लिए तो कई उपाय होते हैं, लेकिन बच्चों के लिए बहुत कम उपाय होते हैं जिससे खांसी दूर, सर्दी जुकाम दूर हो जाए। उसके लिए हमको जो सामान चाहिए, बहुत एजीपी, बिल्कुल एकदम इजी रेसिपी है ये। तो चलिए, सबसे पहले इसमें हमें चाहिए तुलसी के, हमने ये 8-10 पत्ते लिए हुए। थोड़ा सा हमको शहद चाहिए, आधा चम्मच, और ये कुछ अदरक के टुकड़े चाहिए। तो चलो हम सबसे पहले ये दोनों को मिला के पीस लेते हैं। चलिए हम ये दोनों को पीस लेंगे। ये देखिए, हमने इसको इतना महीन कूट लिया है। इस तरह से हम इसको बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, पीस चुका है। अब हम इसको एक पुराने कपड़े में निकालेंगे। आपका कोई भी पुराना रुमाल हो या कोई भी पुराना कपड़ा हो, उस तरीके से हम इसमें पूरा निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने इसको इस तरह से कपड़े में बांध लिया था। अब हम इसको इस तरह से पूरा टाइट हाथ से निचोड़ लेंगे। ये देखिए, हमने तुलसी और अदरक का रस निकाल लिया। अब इसको थोड़ा हल्का गुनगुना कर लेंगे। इस तरह से हम इस जो हमने रस निकाला हुआ था, जूस, उसको हम इस तरह से हल्का गुनगुना कर लेंगे। ये छोटे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद उपाय है ये देखिए, इस तरह से हल्का गुनगुना कर लेंगे। फिर हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। इसको हमने अच्छा गर्म कर लिया था। फिर हम इस तरीके से देख लेंगे, थोड़ा ठंडा हल्का गुनगुना रह जाएगा तो हम इसमें 2 बूंद शहद की डाल देंगे, क्योंकि बच्चे कड़वी चीज जल्दी से नहीं पीते हैं। ये मीठा समझ के बच्चे थोड़ा थोड़ा खा लेंगे। इस तरह से हम इसको मिला लेंगे। इसको हल्का गुनगुना रखेंगे। ये देखिए, इसमें शहद अच्छी तरह से मिल गया है। अब हम इसको ऐसा ही रख लेंगे। इसको 2 से 3 बार बच्चे को थोड़ा थोड़ा खिलाएंगे, लेकिन ये खिलाने के बाद में हमको कम से कम आधा घंटा तक दूसरी कोई भी चीज़ नहीं खिलाएंगे इसको खिलाने के बाद। तो चलिए, आपको हमारा ये सर्दी भगाने वाला वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।